सोचो कि तुम एग्जाम हॉल में बैठे हो, पिन ड्रॉप साइलेंस है, तभी अचानक से तुम्हें खांसी आने लगती है। ऐसी सिचुएशन में तुम अपनी खांसी रोकने की बहुत कोशिश करते हो, लेकिन क्या तुमने सोचा ऐसी सिचुएशन में हमारी बॉडी के अंदर एक्चुअल होता क्या है? खांसी एक्चुअली हमारे लंग्स का क्लीन अप सिस्टम है जो डस्ट एंड म्यूकस को हमारे शरीर से बाहर निकालती है। लेकिन जब तुम इसे फोर्सफुली होल्ड करने लगते हो तो ये अंदर का प्रेशर बढ़ा देता है। इससे सर दर्द, चक्कर या रेयर केसेस में ब्लड वेसल्स या टिश्यूज को इंजरी तक हो सकती है। अगली बार खांसी आए तो शर्माइएगा नहीं, खांसिया लीजिएगा।